हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो हम कुछ दिन पहले आपको अपने दोस्त का लैपटॉप खोल के दिखाए थे, लैनवोल का लैपटॉप। तो आज उसका फाइनली एसएसडी आ गया है, तो आज हम एसएसडी उसमें लगाने वाले हैं। तो दिखाते हैं क्या एसएसडी लगाने के बाद कितना फास्ट चलता है उसका लैपटॉप और कैसा चलता है। तो एसएसडी लगाने का प्रोसेस भी दिखाते हैं क्या कैसे कैसे लगता है। तो चलिए दिखाते हैं, खोल करके लैपटॉप और एसएसडी लगाते हैं। इसका दिखाएं कितना स्पीड चलता है और कितना स्पीड पहले चलता था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये टोटल 3254 रुपये का पड़ा है। और ये है वेस्टर्न डिजिटल WD ब्लू का SSD। थोड़ा सा पैकिंग ख़राब है इसका, देखते हैं अंदर कैसा निकलता है ये। ये तो सुरक्षित के लिए अच्छा से पैक करके दिया हुआ है, सेफ्टी के लिए। लग तो रहा है क्या ठीक ही है। अब लगाने के बाद देखते हैं क्या क्या सपोर्ट करता है ये कैसे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो गाइज फाइनली देखिए लैपटॉप खोल चुके हैं लैनवो का, और हमारे साथ दो तीन दोस्त भी आ गए देखने के लिए। देखिए इधर इनका लैपटॉप है। तो चलिए अब एसएसडी लगाते हैं और वाह दिखाते विकी हैं कैसे बैक कर कैमरा लेते से। हैं। बस इतना सा के लिए बुलाया हम लोग। तो गाइज फाइनली एसएसडी लगा चुके हैं। अभी लैपटॉप कंप्लीट मतलब कसे नहीं है, लेकिन एसएसडी लगा लिए हैं और लैपटॉप पर ये भी शो भी कर रहा है। तो गाइज फाइनली हम इसमें एसएसडी इंस्टॉल कर दिए हैं, और अब हम एसएसडी को एसएसडी में विंडोज़ करेंगे क्लोनिंग हार्ड डिस्क से। एसएसडी में क्लोनिंग करने के लिए एक सॉफ्टवेयर आता है जिसका नाम है मिनी टूल पार्टीशन विजार्ड सॉफ्टवेयर, उससे हम क्लोनिंग करेंगे। इसके बाद बहुत सारा इसमें सॉफ्टवेयर मिसिंग है, विनरार और वाईफाई ड्राइवर, तो वो सब देखते हैं। इसके बाद वो सब ठीक करते हैं। तो आज का ब्लॉग यही रहा, एंड करते हैं। तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अगर अच्छा लगे ब्लॉग तो। बाय बाय।